आपने पक्षियों के बारे में तो बहुत सुना होगा, लेकिन शायद ये आपको पता होगा कि दुनिया में पक्षी जितने देखने में खूबसूरत लगते हैं, कुछ पक्षी उतने ही जहरीले भी होते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको उसी के बारे में बताने वाला हूँ। दरअसल मैं बात करने वाला हूँ हुडेड पिटोई के बारे में, जो कि एकमात्र ऐसा पक्षी है जो कि जहरीला पाया जाता है। और आपको बता दें, अगर आपने इस पक्षी को अपने हाथ में ले लिया तो आपको ऐसा लगेगा कि आपने किसी अंगारे को अपने हाथ में ले लिया है, क्योंकि ये पक्षी अपने पंखों के जरिए मनुष्य में या किसी भी जानवर में जहर फैला देते हैं। और ये जहर BTX के नाम से जाना जाता है, जो कि शरीर में सोडियम चैनल्स को बंद कर देता है और उस जीव की मृत्यु हो सकती है। आपको इसके बारे में जानकर कैसा लगा, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और चैनल पर नहीं है तो उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए।